नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही हमारे काफ़ी अच्छे एक फैकल्टी रह चुके हैं जो बीबी गोयल जी। मैं आज आपको उनसे मिलवाना चाहूँगा। मैं इंटरनेशनल फाउंडेशन फॉर नेचुरल हेल्थ एंड योगा से डॉक्टर सचदेवा आपको ये डॉक्यूमेंट्री दिखा रहा हूँ। इसमें हम दिखाएंगे कि आपको बीबी गोयल जी किस तरह से रॉ फूड को प्रमोट करते हैं और किस तरह से आप मतलब उनसे कोई क्वेश्चन पूछना चाहें तो आप इसमें कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं आपको इसका रिप्लाई करूंगा। नमस्कार बीबी गोयल जी, आप अभी मैं आपसे थोड़ा पूछना चाहूँगा कि हम बहुत टाइम से आपके फ़ैन हैं, आपको देखते हैं, तो आप मतलब किस रॉ फूड के आप काफ़ी मतलब उसको प्रमोट कर चुके हैं। तो अभी आपकी डॉक्टर साहब एज कितनी है? 72 एज है। तो डॉक्टर साहब अभी आप कैसे फील करते हैं, मतलब रॉ फूड को आपने जब लिया तो कैसा फील कर रहे हैं आप? मैं तो अभी तक अपना आपको यंग महसूस कर रहा हूँ। आपको देख के काफी लगता है बहुत तेजी से आप चल के आ रहे थे, तो हमें अपने ऊपर शर्म आई कि हम लोग कहाँ हैं, आप कहाँ हैं। तो मैडम भी मेरे साथ ही है। अच्छा, तो घर में आपको पूरा कॉपरेशन मिलता है रॉ फूड के ऊपर। तो डॉक्टर साहब कितने साल से रॉ फूड पे हैं? 33 साल हो 33 साल से हैं। डॉक्टर साहब आपको इसमें कोई अभी तक कोई शरीर में किसी आपको ऐसा तो कभी नहीं लगा कि मैं रॉ फूड की जगह अगर थोड़ा बहुत पका वो भी लेता तो मेरे को थोड़ा आपने अपनी जबान पे किस तरह से कंट्रोल किया? नई यूथ को क्या गाइड करेंगे आप? नहीं, जबान पर कंट्रोल करने की आवश्यकता ही नहीं हुई, क्योंकि ये खाना जो है ये मुझ बेहतर है, इसमें हर स्वाद है, तो बल्कि उससे तो ये बेटर है, तो मैं उस पर क्यों अट्रैक्ट होऊंगा। हाँ जी, ये इकोनॉमी में भी अच्छा है कि आपको इसमें सेफ वो भी है और धुआं भी घर में नहीं होता। तो इस बारे में आप नई पीढ़ी के लिए आप क्या राय देना चाहोगे, कैसे बताना चाहोगे कि क्या करें रॉ फूड के लिए? कि जितना घबराते हैं लोग तो उसमें रॉ फूड अगर 100% नहीं कर सकते हैं तो 50 कर रहे हैं। नहीं तो एक सिंपल फार्मूला है, एक फुल प्लेट फल, एक फुल प्लेट सलाद सीजन के हिसाब से और एक गिलास वेजिटेबल जूस, कम से कम इतना तो हर इंसान को कंज्यूम करना चाहिए। यही बैलेंस रख रहेगा। डॉक्टर साहब अभी तक आप एनर्जेटिक फील करते हैं? आप डॉक्टर साहब 19-20 घंटे काम करते हैं। दिल्ली में आप डॉक्टर साहब कहाँ रहते हैं? शालीमार बाग। शालीमार बाग में। तो अगर कोई आपसे कंसल्ट करना चाहे तो आपसे मिल सकता है? फ्री कंसल्टेशन। तो कहाँ मिल सकते हैं डॉक्टर साहब आपसे? शालीमार बाग। शालीमार बाग में। तो अगर किसी यूज़र को कोई मतलब आपसे मिलना चाहेगा तो वो आपसे यूट्यूब पे चाहे तो अपॉइंटमेंट ले सकता है? फिर अगर सकते हैं, नहीं तो वैसे भी आ सकते हैं। 7 से 11 में होता ही है। 7 to 11। अच्छा, शालीमार बाग दिल्ली। तो आपको इजीली मेरे ख्याल आपकी वेबसाइट भी है डॉक्टर साहब, वहाँ पे आप नहीं तो फोन नंबर मैं दे देता हूँ। हाँ जी, 98 100 98 100 19 19 273। 273।